नमस्कार, मैं ऋषभ गुप्ता, सीईओ ज़िला पंचायत मंदसौर। पिछले कुछ दिनों से इस प्रकार की हृदय विदारक बातें आ रही हैं कि ग्रामीण क्षेत्रों में कुछ मौतें हो रही हैं। हमारे 2 सरपंच साहिबान, हमारे एक सचिव साहिबान, हमारे एक पूर्व मंडल अध्यक्ष की भी मृत्यु हाल फिलहाल में हो गई। इन सभी केसेस में एक बात कॉमन निकल कर आ रही है कि व्यक्ति बीमार होने के बाद किसी अयोग्य डॉक्टर के पास जाकर आईवी फ्लूइड या बॉटल लगवा लेता है। बॉटल लगवाने के बाद तुरंत एनर्जी आ जाती है, लगता है व्यक्ति को कि वह ठीक हो गया है, जबकि हमारे किसी भी सिम्टम का इलाज नहीं हुआ। 4 से 5 दिन के बाद व्यक्ति की तबीयत बिगड़ जाती है, उसका SpO2 लेवल 60 या 70 के आसपास आ जाता है। ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति को ज़िला अस्पताल या किसी भी टर्शरी केयर सेंटर पर बचाना भी मुश्किल हो जाता है। इसी के संबंध में इसमें एक सुझाव है कि जब भी आपको किसी प्रकार का कोई भी सिम्टम आए, सर्दी, खांसी, बुखार, जुकाम, सरदर्द, कोई भी सिम्टम हो, तो ग्राम पंचायत स्तर पे यह मेडिसिन किट फ्री में उपलब्ध है। इसमें एजिथ्रोमाइसिन है, एंटीबायोटिक, इसमें बुखार के लिए पैरासीटामोल है, इसमें सर्दी जुकाम के लिए सेट्राजिन है, पेट के लिए रेनिटिडिन है, मल्टीविटामिन और विटामिन सी है इसमें, और आखिरी में जिंक है। ये 7 दवाइयाँ ऐसी हैं जिसमें लक्षण आने पर आप कृपा करके इनका सबसे पहले सेवन करें। इनका कोई भी दुष्प्रभाव नहीं है। यदि आपका सिम्टम आते ही आप इनका सेवन शुरू कर देंगे तो आपकी बीमारी इस गंभीर स्तर पे नहीं जाएगी कि हम आपको बचा ना सकें। और ये दवाइयाँ प्रत्येक पंचायत में निःशुल्क मेडिसिन किट के नाम से उपलब्ध हैं। धन्यवाद।